यार कितनी बार होता होगा जब आप व्हाट्सअप खोलते होंगे और कई सारे आप ग्रुप वगैरह ज्वाइन किए हो तो बहुत सारे नोटिफिकेशंस आ जाते हैं। देखिए मेरे में एक भी नोटिफिकेशन नहीं आया है, मैंने उसको सारे को म्यूट कर दिया। मेरे पास कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आता है। तो आइए देखते हैं यार कैसे उसको हम नोटिफिकेशन को ऑफ करते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे व्हाट्सएप में क्लिक करेंगे, सर्च बगल में सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग में जाने के बाद से क्लिक करेंगे नोटिफिकेशंस पे। नोटिफिकेशंस पे ये देखिए यार, आप नोटिफिकेशन में ये टोन लगा है, चूज एंड एक्शन। आप जो भी म्यूजिक वगैरह जो भी नोटिफिकेशन चेंज कर सकते हैं, म्यूजिक वाइब्रेट कर सकते हैं, वाइब्रेशन ऑफ कर सकते हैं, डिफॉल्ट कर सकते हैं। ऐसे ही है यार, यहाँ पर ये लॉन्ग वाइब्रेशन रख सकते हैं, शॉर्ट वाइब्रेशन भी रख सकते हैं। इसके बाद पॉपअप नोटिफिकेशन, नो पॉपअप, जो पॉपअप ऊपर आता है हमेशा नोटिफिकेशन का, मैंने नो पॉपअप किया है। यानी आपके पास जब आप व्हाट्सएप खोलेंगे तभी आपको मैसेज दिखेगा इतने मैसेज आए हैं, जबकि पॉपअप नहीं आएगा जो बार बार खुल के आता है। ऐसे ही यार जो नीचे ग्रुप्स में, एक ग्रुप्स का अलग है, वो नॉर्मल मैसेजेस का, ग्रुप्स का टोन लगा वाइब्रेट है, ग्रुप्स का भी टोन ऑफ कर सकते हैं अगर आपने ग्रुप ज्यादा ज्वाइन किया है। ये यूज हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशंस, इसको भी इनेबल कर, हम हालांकि इनेबल कर देता हूं मैं। इसमें देखिए, इसमें आपका पॉपअप नोटिफिकेशन सेम वही प्रोसेस है जो मैसेजेस में है, वही ग्रुप्स में है। यहाँ पर भी आप नोटिफिकेशंस वगैरह को ऑफ कर सकते हैं जिस तरह भी चाहे, डिफॉल्ट रहने दें। नोटिफिकेशन में खुद का कस्टमाइज रिंगटोन लगा सकते हैं नोटिफिकेशन में, लॉन्ग वाइब्रेशन वगैरह जो भी करना चाहें वो कर सकते हैं यार। अब इसी तरह जो मेन जो होता है वो होता है मोबाइल के अंदर। मोबाइल में अब सेटिंग में जाएंगे हम, इसमें होता है हर तरह से अगर म्यूट करना है बढ़िया से, ये तो व्हाट्सएप के लिए है। तो हम कैसे करेंगे, जाएंगे सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद से जाएंगे हम व्हाट्सएप में। व्हाट्सएप में यहाँ पर ऐप परमिशंस पे या फिर नोटिफिकेशन पे क्लिक करते हैं। नोटिफिकेशन में यस रखा है ये ऐप के द्वारा, तो नोटिफिकेशन में देखिए शो नोटिफिकेशन व्हाट्सएप ऐप नोटिफिकेशन, उसको हम सीधे ऑफ कर देंगे, सारे नोटिफिकेशन ऑफ हो जाएंगे, कोई नोटिफिकेशन वाइब्रेशन वगैरह कुछ नहीं ये एप्लीकेशन में देखिए। अब इसके अलावा ये आप अलाउ साउंड, फ्लोटिंग वगैरह जो भी अलाउ करना चाहते हैं अलाउ कर सकते हैं। वैसे एक सिंगल बटन से ऑफ भी कर सकते थे आप। ये ग्रुप नोटिफिकेशन वगैरह जो भी है, जिसको ऑन का मैसेज नोटिफिकेशन आप यहाँ से मेनली रूप से इनेबल कर सकते, कंट्रोल कर सकते हैं पूरे ऐप में जाके, सिस्टम ऐप में। तो यार यहाँ से हम कर देते हैं, ये देखिए सेंडिंग मीडिया वगैरह, शो नोटिफिकेशन, चैट हिस्ट्री, बैकअप वगैरह जितने भी नोटिफिकेशन है सबको हम एक बार में ही ऑफ कर सकते हैं। और बिल्कुल भी नोटिफिकेशन नहीं आएगा जब अंटिल कि हम दोबारा उसे ऑन नहीं कर लेते। आई होप कि वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। गुड बाय।